तो जय सिया राम गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो ओनिडा की वॉशिंग मशीन है। इसकी ड्रेन मोटर एकदम फूक चुकी है, अंदर से आपको दिख रहा होगा काला काला, और इसका ये टाइमर भी ख़राब है। हम इसको भी चेंज करेंगे। हम बीच में कुछ वीडियो नहीं बना पाए थे, उसके बावजूद दिखा नहीं पाए क्या क्या हुआ था बीच में। हमने सब फिट फोर करके आपको आगे दिखाते हैं। ये इसकी मोटर है जो कि हमने अब निकाल लिया वॉशिंग मशीन को खोल खाल के अंदर से। इसका ड्रम वगैरह सब आप देख सकते हो। तो ये हमने निकाल लिया है बाहर, और अब वॉशिंग मशीन को हमने फिट फोर कर दिया। एकदम ओके की रिपोर्ट में चल रही थी, हमने चेक वेक सब कर लिया था। प्लीज़ लाइक सपोर्ट ज़रूर कर दिया करो हमारे।